इनवान, जलेबी वाला बिल्ला। एक दोपहर, मोटा सा सुनहरी बली गुड्डू सूफे पर लेटा था, आधी नींद में, जब टीवी पर एक शो आया। तेल में तलती हुई गोल गोल मड़ती जलेबियां। गुड्डू की आंखें एकदम खुल गईं। मियाँ, ये चुक्करदार चीनी का जादू क्या है? टीवी पर आवाज आई, बाहर से क्रंची, अंदर से रस भरी, सबकी पसंदीदा जलेबी। गुड्डू ने झट से किचन की तरफ दौड़ लगाई, मगर वहां सिर्फ पराना मछली था। बस बहुत हुआ मछली, अब जलेबी का दौर है। शाम होते ही गुड्डू ने अपने घर के बाहर एक छोटा सा स्टॉल लगा लिया। गुड्डू की जलेबी मिट्टहास में महारत, सिर पर शेफ की टोपी, पंजे आटे से बहरे और कड़ाही में जलेबियां तल रही थीं। जल्द ही लाइन लग गई। कुत्ता, गाय, बंदर भी आया। गुड्डू ने अपना पंजा चाटते हुए मुस्कुरा कर कहा, ख्वाब कभी कभी चीनी में डूबे होते हैं।